Hello everyone, please subscribe my channel Mom's Kitchen and press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सके and share my video with your friends, family, like please and comment. Hello everyone, आज की रेसिपी है चिली चिकन. So let's see इसे कैसे बनाते हैं. Ingredients we needed: 1 tablespoon crushed green chili, 2 tablespoon crushed ginger, 2 tablespoon garlic crushed, 3 to 4 dice cut onion, 1 green bell pepper dice cut, 14 to 15 red and green chili, 2 egg, half bowl flour यानी मैदा, 1 bowl corn flour, 2 tablespoon chili sauce, 3 tablespoon vinegar, 1 tablespoon अजीना मटर, हाफ kg चिकन विदाउट बोन्स बारीक कटी हुई, 2 tablespoon सोया सॉस, धनिया पत्ता एंड कड़ी पत्ता, 2 tablespoon टमाटो केचप, फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल, 1 tablespoon शुगर, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, स्वाद अनुसार नमक. एक बोल में चिकन ले लेंगे, उसमें एक एक करके एग, विनेगर, crushed green chili, crushed garlic, crushed ginger, सोया सॉस, चिली सॉस, अजीना मटर. ये एक तरीके की मसाले होते हैं, अगर ना मिले तो ना दीजिएगा, ये ऑप्शनल है. सॉल्ट, चीनी, ब्लैक पेपर, रेड चिली पाउडर, हाफ बोल कॉर्नफ्लावर, हाफ बोल फ्लावर यानी मैदा, कड़ी पत्ता एंड धनिया पत्ता. अब इसे अच्छे से हम मिला लेंगे. हम फ्लावर एंड कॉर्नफ्लावर को इकट्ठा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे क्योंकि कम ज़्यादा हो सकता है. फ्लावर एंड कॉर्नफ्लावर की क्वांटिटी हम सेम रखेंगे, हाफ हाफ, कोई भी ज़्यादा या कम नहीं, हाफ हाफ क्वांटिटी रखनी है. अब इसे हम हाफ आवर के लिए मिलाने के बाद फ्रिज में मैरिनेट होने के लिए रख देंगे. आप बाहर भी रख सकते हैं. अब पैन को गर्म होने देंगे अब, और इसमें हम ऑयल डाल के गर्म कर लेंगे फ्राई करने के लिए. अब ऑयल गर्म होने के बाद इसमें हम फ्राई होने के लिए एक एक करके दे देंगे.
ऊपर से हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने के बाद हम इसे पलट लेंगे और इसे धीमी आंच में धीरे धीरे पकाएंगे ताकि चिकन अंदर से पूरा पक जाए। अब ये फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम उतार लेंगे प्लेट में। अब बची हुई कॉर्नफ्लावर में हम 2 टेबलस्पून पानी मिलाएंगे और उसका एक हल्का सा पेस्ट बना लेंगे। अब पैन में तेल गरम कर लेंगे और उसमें जिंजर का पेस्ट ऐड करेंगे। गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। चिली ऐड करेंगे। प्याज ऐड करेंगे। ग्रीन बेल पेपर ऐड करेंगे। ग्रीन एंड रेड चिली ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। वन बोल के अकॉर्डिंग पानी मिलाएंगे। ब्लैक पेपर ऐड करेंगे। सॉल्ट ऐड करेंगे। अजीना मटर ऐड करेंगे। शुगर ऐड करेंगे। चिली सॉस ऐड करेंगे। टमाटो केचप ऐड करेंगे। सोया सॉस ऐड करेंगे। अब इसे ढककर हम 2-3 मिनट पकने देंगे। लीड को हटा लेंगे। अब इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। अब मिक्स कर देंगे। चिकन ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे चिकन को। अब लीड लगा देंगे और 5 to 6 मिनट इसे पकने देंगे। अब ये बिल्कुल रेडी है। ऊपर से हम धनिया पत्ता दे देंगे। अब चिली चिकन बनके रेडी है। आप भी इसे घर में ज़रूर बनाइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। टेक केयर।